कभी सोचा है कि आपके नकल्स क्यों क्रैक करते हैं? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि ये अंदर से हड्डी टूट रही है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। जब आप नकल्स क्रैक करते हैं, जो आवाज सुनाई देती है, वो हड्डी से नहीं, बल्कि आपके जोड़ों से आती है। ये आवाज असल में गैस के बुलबुलों के फटने की वजह से होती है, जो साइनोवियल फ्लूइड में बनते हैं और आपके जोड़ों को चिकनाई देते हैं। जब आप अपनी उंगलियों को खींचते या स्ट्रेच करते हैं, तो जोड़ों का प्रेशर कम हो जाता है और वो बुलबुले फटकर ये खास पॉपिंग साउंड देते हैं। चिंता मत कीजिए, ये बिल्कुल हानिरहित है और आपके जोड़ों को कोई नुकसान नहीं होता।